अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, मैं हूं बैदुल्ला। अल्लाह के फल करम से आज का व्लॉग करते हैं शुरू। वो पढ़ नहीं लिया आगे। आज हम इधर चेप और खेत में आए हैं गंदम की फसल को पानी देने के लिए, और ये मामू इंजन में पेट्रोल डालें। मामू आप पीटर इंजन स्टार्ट करने लगे।